हमारे पास डाउनलॉस का एक फ्रीज़र है, इसका कंप्रेसर शॉर्ट हो चुका था। मैंने पहले चेंज किया, अचानक मैंने लगा दिया था, लेकिन उसका मसला ये आ रहा था, उसका जो गैस है गेज वो 25 पे या 30 पे चला जाता था और उसके एम्पेयर 0.7 ही रहते थे। ठीक है, ये आप लोग देख सकते हैं। लेकिन ये मैंने अब 134 नंबर डेनफास का डाला है, तो इसके 1 एम्पेयर है और इसका गेज अभी 10 से 1 पॉइंट थोड़ा सा आगे है। ठीक है, तकरीबन ऐसा समझिए 10 ही है, थोड़ा सा बैक प्रेशर लेगा और ये 10 पे चला जाएगा। अब इसका रिज़ल्ट देखेंगे। आप मुझे मशवरा दें, अगर फ्रीज़र में कौन सा हम डालें, अगर कंप्रेसर हमारा ख़त्म हो जाए, ख़राब हो जाए, शॉर्ट हो जाए या उसका मतलब फंस जाए, तो कौन सा हम कंप्रेसर डालें, ये हमें ज़रूर कमेंट में बताइएगा।